सो गाइस ये है TVS की अपाचे 180। और भाई जब भी आपको इसको स्टैंड से उतारते होंगे ना, कुछ लोगों के साथ ऐसा होगा टक करके आवाज़ आती है। तो ऐसे में वो क्या वजह है जिस वजह से ये टक करके आवाज़ आती है, वो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं बाइक को स्टैंड से नीचे उतार के दिखाता हूँ आपको ना, आप समझ में आएगा। अब देखना, जैसे मैं बाइक को स्टैंड से उतारूँगा, टन करके आवाज़ आई, देख रहे हो। फिर से लगाता हूँ स्टैंड को ऊपर, ये लगा दी, और जैसे फिर उतारूँगा तो भाई यहाँ पर टर्न करके आवाज़ आ रही, जो कि यहाँ पर स्टैंड ही आवाज़ कर रहा हो। इससी बात है। तो इसमें क्यों ये आवाज़ कर रहा है, बेसिकली होता ही है स्टैंड के नीचे की तरफ ना, इसमें ये देख रहे हो ना, ये पार्ट पे यहाँ पर वो लगा होता है एक रबड़, जो कि ये रहा रबड़ का गुटका। ये आप सर्विस सेंटर से लेना जाएंगे, सर्विस सेंटर से मिल जाएगा, या किसी भी लोकल स्पेयर की पार्ट से आपको मिल जाएगा। ये TVS वाला गोल तरह का आता है, इस तरह का। इसको सिंपली आपने क्या करना, लगा देना बाइक में, और भाई आपकी टर्न वाली आवाज़ जो बंद हो जाएगी। ऐसे में आप सोच रहे होंगे यार ऐसा क्या चीज़ निकल गई है बाइक की जिस वजह से आवाज़ आ रही। ये छोटी सी चीज़ है जो कि 10 से 20 रुपये का गुटका मिल जाएगा। अब क्या करते हैं, इसको लगाते हैं फटाफट से। भाई इसको लगाने के लिए ना सिंपली क्या करना है, इसको लेंगे इस तरह से, और ये देख रहे हो ना, इस तरह से इसको पुश करना पड़ेगा। ये साइलेंसर गर्म होगा तो जल्दी लग जाएगा, ठंडा होगा तो थोड़ा जान लगानी पड़ेगी। एक तरफ से गया, अब पूरा लॉक हो गया यहाँ पर। ऑलराइट, अब होता क्या है देखो, इस तरह से यहाँ पर लग चुका है। लेकिन जैसे ही हम लोअर ऐसी जगह पर जाएंगे, ऑफ रोडिंग वाले जगह पर जाएंगे ना, जहाँ पर नीचे पत्थर वगैरह कुछ भी टकराएगा, तो ऐसे में ये फिर से निकल जाता है। तो ऐसा मेरे साथ कई बार हो चुका है, ये निकलता ही रहता है। जैसे ऑफ रोडिंग वगैरह करने हम जाते हैं, तो ऐसे में मैं 2-3 बार तब तक चेंज कर चुका हूँ इसको। तो ये छोटी सी चीज़ थी जिस वजह से जो यहाँ पर बाइक को जब भी स्टैंड से उतारते थे आवाज़ करती थी। अब जैसे मैं बाइक को उतारता हूँ देखो स्टैंड से, अब देखो आवाज़ नहीं आई, हल्की सी स्मूथ टाइप की आवाज़ आई, रबड़ की जो आती है। ठीक है, अभी लगाता हूँ देखो दोबारा से। ऑलराइट, लगा दिया, देखो अब आवाज़ नहीं आई, काफ़ी स्मूथ आवाज़ आ रही है। तो इसमें छोटा सा पार्ट था जिसे आप लगा लेंगे, तो भाई साहब यहाँ पर आपके जो साइलेंसर की आवाज़ है ना वो बंद हो जाएगी। एक छोटी सी वीडियो थी, आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो कर दें लाइक, और शेयर और कर दें दोस्तों। चैनल बनाए तो प्लीज़ चैनल को कर लें सब्सक्राइब।